मनोजवं मारुत तुल्य वेगम जितेन्द्रियं बुद्धि मतां वरिष्ठं वातामजं वानरयूत मुख्यं श्रीराम दूतं शरण्यं प्रपद्ये। राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों बहनों माताओं व बंधुओं, आज शनिवार के दिन मैं आपके लिए लाई हूँ रामायण की चौपाई। बंधुओं, जिन्हें सुनने मात्र से आपके यहाँ कभी भी किसी प्रकार की कोई कमी नहीं होगी, दरिद्रता का वास आपसे कोसों दूर चला जाएगा। बंधुओं, आपके यहाँ रिद्धि सिद्धि का वास होगा। बंधुओं, हनुमान जी अष्ट सिद्धि और नव निधियों को देने वाले हैं, सभी संकटों को दूर करने वाले हैं, सभी रोगों से छुटकारा दिलवाने वाले हैं। बंधुओं, शनिवार के दिन आप रामायण की इन चौपाइयों को जरूर सुने, बल्कि हो सके तो 10 मिनट निकालकर प्रतिदिन हनुमान जी की इन चौपाइयों को सुने। बंधुओं, देखना किस प्रकार आप पर हनुमान जी की कृपा बरसने लगेगी। बंधुओं, यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, वीडियो को पूरी सुने, सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जय श्री राम जरूर लिखें। जब ते राम ब्याहि घर आए, नित नव मंगल मोद बधाई, भुवन चारि दस भूधर भारी, सुकृत मेघ बरसहि सुख बारी। जब से श्री रामचंद्र जी विवाह करके घर आए, तब से नित्य नए मंगल हो रहे हैं और आनंद के बधावे बज रहे हैं। 14 लोक रूपी बड़े भारी पर्वतों पर पुण्य रूपी मेघ सुख रूपी जल बसा रहे हैं। रिद्धि सिद्धि संपत्ति नदी सुहाई, उमगी अवध अम्बुधि कहूं आई। मणिगण पुर नर नारी सुजाति, सुचि अमोल सुंदर सब भांति। रिद्धि सिद्धि और संपत्ति रूप सुहावनी नदियां उमड़ उमड़ कर अयोध्या रूपी समुद्र में आ मिली। नगर के स्त्री पुरुष अच्छी जाति के मनियों के समूह हैं, जो सब प्रकार से पवित्र अमूल्य और सुंदर हैं। कहीं ना जाई कछु नगर विभूति, जन इतनी बिरंच करतूती। सब विधि सब पुर लोग सुखारी, राम चंद मुख चंद निहारी। नगर का ऐश्वर्य कुछ कहा नहीं जाता, ऐसा जान पड़ता है मानो ब्रह्मा जी की कारीगरी बस इतनी ही है। सब नगर निवासी श्री राम चंद्र जी के मुख चंद्र को देखकर सब प्रकार से सुखी हैं। मुदित मातु सब सखी सहेली, फलित बिलोकी मनोरथ बेली। राम रूप गुणशील सुभाओ, प्रमदित होई देख सुनि राओ। सब माताएं और सखी सहेलियां अपनी मनोरथ रूपी बेल को फली हुई देखकर आनंदित है। श्री रामचंद्र जी के रूप गुण शील और स्वभाव को देख सुनकर राजा दशरथ जी बहुत ही आनंदित होते हैं। सबके उर अभिलाष अस कहीं मनाई महेश, आप अच्छत जुब राज पद राम ही देव नरेश। सबके हृदय में ऐसी अभिलाषा है और सब महादेव जी को मना कर कहते हैं कि राजा अपने जीते जी श्री रामचंद्र जी को युवराज पद दे दे। एक समय सब सहित समाजा, राज सभा रघुराज विराजा। सकल सुकृत मूरत नर नाहो, राम सुजस सुनि अतः उछाहो। एक समय रघुकुल के राजा दशरथ जी अपने सारे समाज सहित राज सभा में विराजमान थे। महाराज समस्त पुण्यों की मूर्ति हैं, उन्हें श्री रामचंद्र जी का सुंदर यश सुनकर अत्यंत आनंद हो रहा है। नृप सब रही कृपा अभिलाषे, लोकप करहि प्रीति रुख राखे। त्रिभुवन तीन काल जग माहि, भूरी भाग दशरथ सम नाही। सब राजा उनकी कृपा चाहते हैं और लोकपालगण उनके रुख को रखते हुए प्रीति करते हैं। तीनों भुवनों में और कालों में दशरथ जी के समान बड़भागी कोई नहीं है।
मंगल मूल राम सुत जासु, जो कछु कही थोर सब तासु। राय सुभाए मुकुर कर लीना, वदन विलोक मुकुट सब कीना। मंगलों के मूल श्री रामचंद्र जी जिनके पुत्र हैं, उनके लिए जो कुछ कहा जाए सब थोड़ा है। राजा ने स्वाभाविक ही हाथ में दर्पण ले लिया और उसमें अपना मुंह देखकर मुकुट को सीधा किया। श्रवण समीप भय सित केसा, मनहु जरठपन अस उपदेशा। नृप जब राज राम कहूं देहु, जीवन जन्म लाहु किन लेहु। कानों के पास बाल सफेद हो गए हैं, मानो बुढ़ापा ऐसा उपदेश कर रहा है कि हे राजन, श्री रामचंद्र जी को युवराज पद देकर अपने जीवन और जन्म का लाभ क्यों नहीं लेते। यह विचार और आने निप सुदिन सुअवसर पाई, प्रेम पुलक तन मुदित मन गुरहि सुनायो जाई। हृदय में यह विचार लाकर राजा दशरथ जी ने शुभ दिन और सुंदर समय पाकर प्रेम से पुलकित शरीर हो आनंद मगन मन से उसे गुरु वशिष्ठ जी को जा सुनाया। कही स्पुहाल सुनई मुनि नायक, भय राम सब विधि सब लायक। सेवक सचिव सकल पुरवासी, जे हमारे हरि मित्र उदासी। राजा ने कहा, हे मुनिराज सुनिए, श्री रामचंद्र अब सब प्रकार से सब योग्य हो गए हैं। सेवक मंत्री सब नगर निवासी और जो हमारे शत्रु मित्र या उदासीन हैं, सब ही राम प्रिय जेहि विधि मोहि, प्रभु आशीष जन तन धरि हो सोही। विप्र सहित परिवार गोसाई, करहि क्षोभ सब रोरे नाई। सभी को श्री रामचंद्र जी वैसे ही प्रिय हैं जैसे वे मुझको हैं। आपका आशीर्वाद हो, मानो शरीर धारण करके शोभित हो रहा है। हे स्वामी, सारे ब्राह्मण परिवार सहित आपके ही समान उन पर स्नेह करते हैं। जे गुरु चरण रेणु सिर धरहिं, तेजन सकल विभव बस करहिं। मोहि सम यह अनुभयो न दूजे, सब पायो रज पावन पूजे। जो लोग गुरु के चरणों की रज को मस्तक पर धारण करते हैं, वे मानो समस्त ऐश्वर्य को अपने वश में कर लेते हैं। इसका अनुभव मेरे समान दूसरे किसी ने नहीं किया। आपके पवित्र चरण रज की पूजा करके मैंने सब कुछ पा लिया। अब अभिलाष एक मन मोरे, पूज ही नाथ अनुग्रह तोरे। मुनि प्रसन्न लखि सहस स्नेहु, कहु नरेश रजाय सुदेहु। अब मेरे मन में एक ही अभिलाषा है, हे नाथ, वह भी आप ही के अनुग्रह से पूरी होगी। राजा का सहज प्रेम देखकर मुनि ने प्रसन्न होकर कहा, नरेश आज्ञा दीजिए। राजन राउर नाम जस, सब अभिमत दातार, फल अनुगामी महिप मनी, मन अभिलाष तुम्हार। हे राजन, आपका नाम और यश संपूर्ण मन चाही वस्तुओं को देने वाला है। हे राजाओं के मुकुट मणि, आपके मन की अभिलाषा फल का अनुगमन करती है। सब विद गुरु प्रसन्न जी जानी, बोले राव रहस्य मृदुवानी। नाथ राम करे है जुब राजू, कही कृपा कर करो समाजू। अपने जी में गुरु जी को सब प्रकार से प्रसन्न जानकर हर्षित होकर राजा कोमल वाणी से बोले, हे नाथ, श्री रामचंद्र जी को युवराज कीजिए, कृपा करके कहिए तो तैयारी की जाए। मोहि अक्षत्रिय होई उछाहु, लही लोग सब लोचन लाहु। प्रभु प्रसाद शिव सब ही निबाही, यह लालसा एक मन माही। मेरे जीते जी यह आनंद उत्सव हो जाए, जिससे सब लोग अपने नेत्रों का लाभ प्राप्त करें। प्रभु के प्रसाद से शिव जी ने सब कुछ निभा दिया, सब इच्छाएं पूर्ण कर दी, केवल यही एक लालसा मन में रह गई है। पुनि न सोच तनु रहु कि जाऊं, जेहि ना होई पाछे पछताओ। सुनी मुनि दशरथ वचन सुहाए, मंगल मोद मूल मन भाए।
फिर सोच नहीं शरीर रहे या चला जाए, जिससे मुझे पीछे पछताना ना हो। दशरथ जी के मंगल और आनंद के मूल सुंदर वचन सुनकर मुनि मन में बहुत प्रसन्न हुए। सुनो निपुण, जासु विमुख पछताही, जासु भजन बिन जरनि न जाही। भयउ तुम्हार तन्य सोई स्वामी, राम पुनीत प्रेम अनुगामी। वशिष्ठ जी ने कहा, हे राजन सुनिए, जिनसे विमुख होकर लोग पछताते हैं और जिनके भजन बिना जी की जलन नहीं जाती, वही स्वामी श्री रामचंद्र जी आपके पुत्र हुए हैं, जो पवित्र प्रेम के अनुगामी हैं। बेकी विलंब ना करिए नृप, साजो सबहि समाज, सुदिन सुमंगल तबहि जब, राम होए जुबराज। हे राजन अब देर ना कीजिए, शीघ्र सब समाज सजाइए, शुभ दिन और सुंदर मंगल तभी है जब श्री राम जी युवराज हो जाएं। मंगल भवन अमंगल हारी, दबहु सुदशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम सिया राम, जय जय राम। राम सिया राम सिया राम, जय जय राम। हो रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। राम सिया राम सिया राम, जय जय राम। राम सिया राम सिया राम, जय जय राम। बोलो पवन पुत्र हनुमान की जय, सियावर रामचंद्र भगवान की जय। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।